जी बिस्मिल्लाह, ये एचपी का लैपटॉप है, इलाइट बुक है। इलाइट बुक 8460 पी। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह, ये चार्जर इसका प्लग इन की है। ये चेक करें, ये फ्रंट के ऊपर किसी किस्म की कोलाइट इसकी जो है ना वो ऑन नहीं हो रही। पावर वाला बटन मैं पुश करता हूँ तो बिल्कुल डेड कंडीशन है। किसी किस्म की कोलाइट जो ना ब्लिंकिंग नहीं है, ना ही ये मशीन के ऊपर जो लोड है वो ले रहा है। तो बिल्कुल डेड कंडीशन, इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। तो चलें चेक करते हैं इसको क्या प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम किस एरिया में आ रही है इसकी, उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। तो इसको कंप्लीट ओपन करते हैं, मदरबोर्ड बाहर निकालते हैं इसका, फिर इंशाल्लाह इसको देखते हैं कि प्रॉब्लम किस एरिया में आ रही है। तो चलें स्टार्ट कर लेते हैं।